नमस्कार अॅग्राउन मध्ये आपल्या सगळ्यांचं पुन्हा एकदा स्वागत नवीन वर्ष सुरू झालंय दोन हजार पंचवीस मध्ये आता शेतकऱ्यांना अशी अपेक्षा आहे की आपण कापसामध्ये जवळपास गेले वर्षभर मंदी पाहिली सोयाबीनना तर गेल्या नऊ दहा वर्षातली मंदी आता सोयाबीन मध्ये आपल्याला दिसते तसंच हळदीच्या बाजारामध्ये मात्र काहीसे एक पॉझिटिव्ह संकेत मिळत आहेत तर या तिन्ही शेतीमालाच्या बाजारांमध्ये या पुढच्या काळामध्ये काय घडामोडी घडू शकतात नवीन वर्षामध्ये कापसाचे भाव कसे राहू शकतात हळदीचे भाव कसे राहू शकतात आणि या बाजाराकडे पाकताना आपण शेतकऱ्यांनी नियोजन कसं आपल्याला फायदेशीर ठरू शकतात याच्यावर आपण चर्चा करणार आहोत आणि या चर्चेमध्ये आज आपल्यासोबत सहभागी झालेले आहेत शेतीमाल बाजार विश्लेषक दिनेश सोमानी सर सर स्वागत आहे आपल्या थँक्यू थँक्यू व्हेरी मच सर पहिला प्रश्न हाच आहे की आता बरेच शेतकरी कापूस कापूस मागे ठेवून आहेत की कापसाचे रेट नेमके कधी वाढू शकतात तर कापूस बाजारामधली सध्याची परिस्थिती काय म्हणजे कापसाचा भाव गेल्या दोन तीन महिन्यापासून आपल्याला स्टेबल दिसतो तो नेमका काय त्याच्या मागची कारण काय आहेत आणि दोन हजार पंचवीस मध्ये कि आता आपण जानेवारी मध्ये आहोत जानेवारी फेब्रुवारी मार्च किंवा त्या पुढच्या काळामध्ये काय होऊ शकतं कापूस बाजारात बिलकुल अनिल असा रहा की की फसल देखते इसमें तेजी की संभावना थोडीशी जादा ती क्योंकि 300 लाख गटांना तीन सौ लाख गाठ की इसकी फसल गिनी जा रही थी और अगर इसकी बैलेंस शीट देखते हैं हम तो कंजम्पन इसका प्रोडक्शन इसका पिछले साल का सैतालीस लाख गाट कैरी फॉरवर्ड और सामने एक्सपोर्ट की डिमांड ये अठारह लाख एक्सपेक्टेड था समझ लो तो ओवरऑल बैलेंस शीट में ऐसा लगता है कि नेक्स्ट ईयर जो कैरी फॉरवर्ड जाएगा वो कम से कम सत्ताईस लाख गाट जाएगा बट फसल इतनी कम होने के बावजूद मतलब कम से कम पच्चीस लाख गाट फसल कम है पिछले साल के मुकाबले फिर भी प्राइजेस में इजाफा इसलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट जो है जहां पर आइस जो कॉटन एक्सचेंज है वहां पर ये अड़सठ से सत्तर डॉलर करीब करीब चार महीने हो गए इसी दायरे में ट्रेड कर रहा है और एक्सपोर्ट की जो डिमांड है हमारे यहाँ पर ये बहुत निग्लिजिबल है क्योंकि बाहर से ऐसी कोई डिमांड निकल कर नहीं आ रही क्योंकि वहां के प्राइजेस बहुत कम है इसी चक्कर में हमारे यहाँ प्राइजेस बिल्कुल बढ़ नहीं रहे और सीसीआई यहाँ पर है जो एमएसपी के भाव पर खरीदारी कर रहा है एमएसपी के दो दो रेट है यहाँ पे एक सौ कुछ इकहत्तर सौ पचास के आसपास का रेट है जो स्मॉल स्टेपल का है और एक मीडियम स्टेपल का जो पचहत्तर सौ बीस के आसपास का है तो सीसिया अगर परचेसिंग कर रही है तो जो कॉमन जो पर्सनल जीनर्स है उनके लिए बहुत ज्यादा उसको बचना नहीं है और वो गवर्नमेंट का इनका जो दायरा एमएसपी पे खरीद करने का इसलिए वो एमएसपी पे खरीदारी कर रहे हैं प्राइवेट प्लेयर जो है एमएसपी के नीचे खरीदारी कर रहे हैं बहुत समय से प्राइजेस स्टेबल है

अगर अराइवल का हम लोग एक ट्रेंड देखे मार्केट में तो जनवरी में भी अराइवल अच्छे रह सकती है उसके बाद में फेर भी आ, आने वाले दिनों में अराइवल जैसे जैसे कम होती जाएंगी तो क्या मार्केट में हम लोग कुछ पॉजिटिव देखने मिल सकता है जी अनिल मेरे समझ से अभी तक एक लाख पच्चीस वन ट्वेंटी फाइव लैख बेल्स की अराइवल आ चुकी है जनवरी में मोस्टली अराइवल पीक सीजन होता है सबसे ज्यादा अराइवल जनवरी में आती है तो हो सकता है साठ लाख और जनवरी में आ जाए एक पचस्सी फरवरी मार्च में काफी कम हो जाती है फिर मतलब ये लगता है मुझे फरवरी तक 200 लाख गठान की अराइवल्स मार्केट में पूर्ण रूप से आ जाएगी मार्च एक लीन बन सकता है उसके बाद क्योंकि तीन सौ लाख अगर गांध हम आंकते हैं और मेजर जो चंग है अभी तक के 40 बयालीस परसेंट अराइवल्स आ चुकी है और अगले दो महीने में यही पेज से अगर अराइवल्स आते है तो मुझे लगता है कि मेजर चंग बाजार से निकल जाएगा और फरवरी के बाद मार्च एंड तक फिर यहाँ पर भाव बढ़ने की संभावना बन सकती है

आता सर सीसी का सीसीआई न कदाचित एक पंचावन साठ लाख कापूस खरीद के लिए सगत खरेदीदार बायर सीसीआई तो सीसीआई बिल्कुल अनिल करीब करीब मेरे हिसाब से मोर देन फोर्टी परसेंट जो घटाने खरीदी है सीसीआई ने खरीदी है और बींग गमेंट एजेंसी पर इनको खरीदना थोड़ा अनिवार्य होता है और बहुत समय के बाद सीसीआई एक्टिव हुई है

ओके okay. सर आता सीसीआय जर सगळ्यात मोठा बयार असेल आणि सीसीआय स्वतः कापूस वापरत नाही तर तो मार्केटमध्ये कापूस विकतो सुद्धा आज, आज रोजी सुद्धा सीसीआयचा कापूस विक्रेत चालू आहे तर सीसीआय जेव्हा कापूस विकेल तर मार्केटवर त्याचा प्रेशर येत असतं ता का नेमकं काय होतं मार्केटवर त्याचं बीच सीसीआय ने कॉटन सीड बेचा सीड जे तो प्राइजेस मी एकदम से गिरावट आई जो चल रही थी, वो एकदम गिरकर साडे एकतीस सौ बत्तीस हो गई थी क्योंकि इनके पास जब भी कॉटन आती है वो कॉटन का उसका बेस निकाल लेते है और जो सरकी है वो तो मार्केट प्राइस पर डिस्पोज ऑफ कर जाते हैं कई तो सीजन ऐसे रहे जहां पर इनकी फुल बिकवाली होने के बावजूद भी बाजारों में इतने सामने बायर्स नहीं थे लेवाल नहीं थे जिसके कारण प्राइजेस के कॉटन सीट में प्रेशर कंटिन्यू रहा बट अब जाकर कई मार्केट स्टेबिलाईज हुआ और इनकी भी सेलिंग थोड़ी सी धीमी पड़ी है तो मुझे लगता है यहाँ पर अब स्टेबिलिटी आ जाएगी प्राइजेस यहाँ से बहुत ज्यादा नीचे जाने के चांसेस नहीं है कोई पॉजिटिव या सकारात्मक न्यूज आती है तो प्राइजेस में इजाफा होने के ही संकेत बन सकते उसके जब सीसीआई मार्केट में अपना जो कॉटन है अभी उनके पास जहाँ कापूस विकल्ते चांगला रेट या कापूस मिला दबाव नहीं आला पाजे मार्केट सुधा सुधारा पाजे तो सीसीआई ने भूमिका कापूस विक्री कसी करना अपेक्षित है जेनेकर शेक चांगला रेट मिले का मुझे लगता है ले ले, पर जस, में क्या उन्होंने कपास में नहीं करना चाहिए बिल्स में नहीं करना चाहिए तो प्राइजेस में जहां पर जब सप्लाई नहीं आएगा बाजार में

हल्दी का कसा से हंगामे हल्दी में क्या हुआ ना पिछले साल या पिछले साल से और पिछले साल डेढ़ साल की बात करूं मैं तो एक पैसठ सौ से सात हजार के भाव हुआ करते थे हल्दी के और चार से पांच महीने में वो बढ़कर अठारह हजार रुपया हो गया ऊपर में उसमें जो है फसल बहुत कम थी तीस से पैंतीस परसेंट सोइंग कम थी और उसके चक्कर में बाजार बढ़ गया पिछले साल में जो है बाजार बहुत स्टेबल रहा अठारह हजार से प्राइजेस घट घट कर घट घटकर एक बार साढ़े बारह हजार रुपए यही और दोबारा बार बारह पंद्रह से साढ़े पंद्रह हजार के आसपास ट्रेड कर रही है इस बार जो है सोइंग थोड़ी सी बढ़कर है पच्चीस से तीस परसेंट लेकिन ये जो सोइंग बढ़कर है ये पिछले साल के बढ़कर है अगर हम नॉर्मल एरिया ऑफ सोइंग देखें तो वो एट पार है बहुत ज्यादा सोइंग बढ़कर नहीं है और सबसे सकारात्मक चीज इसमें यह है कि नॉर्मली हल्दी जो साल कैरी फॉरवर्ड होता है वो पचास लाख बोरी से कैरी फॉरवर्ड होता है इस बार जो कैरी फॉरवर्ड स्टॉक है मात्र बीस बाईस लाख बोरी कैरी फॉरवर्ड रह सकता है सालाना जो हल्दी की हमारी डिमांड होती है वो एक करोड़ पांच लाख या एक करोड़ दस लाख बैग होती है इसमें डोमेस्टिक कंजन एक्सपोर्ट सीडिंग सब कुछ आ गया है अगर हम इस साल की फसल कोई सत्तर बोलता है कोई पचहत्तर बोलता है कोई अस्सी बोलता है अगर हम पचहत्तर से अस्सी लाख बोरी की फसल भी मानते हैं और बीस बाईस लाख कैरी फॉरवर्ड भी कहते हैं तो ये बैलेंस शीट एकदम नेक टू नेक डिमांड सप्लाई मैच करेगा हो सकता है कि डिमांड थोड़ी सी ज्यादा ही रहे सप्लाई के मुकाबले तो ओवरऑल जब भी बैलेंस शीट टाइट रहती है और मेरा एक स्टडी है जब भी जिस चीज की कैरी फॉरवर्ड स्टॉक कम होती है उस चीज में प्राइजेस बढ़ने में चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं अप्रैल का महीना पीक अराइवल का पीरियड होता है जबकि नया सीजन आता है नया क्रॉप होता है उसके बावजूद जो हम एनसीडीएस के रेट देख रहे हैं पंद्रह हजार के आसपास खड़े हैं मतलब ये दर्शाता है कहीं ना कहीं इसमें शॉर्टेज जरूर क्रिएट हुआ है और आने वाला समय हल्दी के लिए एक गोल्डन पीरियड साबित भी हो सकता है ओवरऑल यहाँ से कहीं पांच से हजार रुपए का डिप मिलता है तो मेरे हिसाब से हल्दी में निवेशकों के लिए एक अच्छा मौका बन सकता है आने वाला साल दोबारा बीस हजार का लेवल मुझे क्रॉस करता हुआ नजर आता है मुख्य तो जो हल्दी के सोइंग की कॉस्ट बहुत ज्यादा बढ़ गई है और उसके इल्ड जो है ये कंटिन्यूस डिक्लाइन होते जा रहे हैं तो जैसे इसके इल्ड डिक्लाइन हो रहे हो रहे तो किसानों को लगता है कि मुझे अप्रोप्रियट रेट मिलना चाहिए

एक तीजी का इसमें संकेत जरूर है कि आपको थोड़ा सा करके रखना चाहिए। एक आप जैसे नया सीजन शुरू हो जाएगा मई में आपको ये देखने अच्छा शतक थोड़ा सा थाम तीन महीने रेट मिलू सकते थोड़क चाहिए जो नई अच्छा। फसल है नई फसल की बात कर रहा हूँ मैं अभी पुराना जो माल है समझ लीजिए अगर आप चार महीने होल्ड कर लेते हो तो आपकी कॉस्ट वैसे ज्यादा बढ़ जाती है जो पुराना माल अगर भी आपको अभी चौदह हजार साढ़े चौदह हजार मिलता है तो उसको बेचे नई फसल जो आने वाली है मैं उसके संदर्भ में बात कर रहा हूँ कि वहां थे आपको बड़ी मिल सकती है बिल्कुल जो नवीन माल है आता सर अनखीन एक कमोडिटी है कि जो आप महाराष्ट्र शूप महत्वाची थे सोयाबीन सोयाबीन युवा शतक नाराज किया मंदी है मार्केट मे दोन हजार चोवीस मंदी गेल बहुत शतकबीन विकन कहीं शतक बहुत बार शतक है अजो दजार पंचवीस मध्य सोयाबीन बाजार मधे कई तेजी से संकेत का जो प्राइजेस है जो हम पिछले बार भी हमने वीडियो किया था तो बयालीसौ तिर सौ के रेट इस बार भी सौ रुपया थोड़ा सा ज्यादा बढ़ा है बहुत ज्यादा इसमें तेजी आई नहीं है अगेन सेम रीजन है अगर ब्राजील की मैं फसल देखता हूं तो एक सौ इकहत्तर बिलियन बुशल का वहां पे फसल है सोलह पंद्रह परसेंट ज्यादा है अर्जेंटीना में थोड़ा सा वेदर डिस्टर्बेंस है और उसी के चलते सीबोर्ट जो नौ था वो दोबारा 10, के आसपास आ गया, भी 40 गया।, भी गया। तो है भी साथ डॉलर के आसपास ट्रेड ऑयलिस है साथ ही साथ अपनी जो कॉटन सीड साथन सीट ऑयलता है उसमें भी भाव में बहुत ज्यादा इजाफा नहीं है सोयाबीन बढ़ने का मुख्य कारण होता है सोया मिल की डिमांड अगर सोया मिल की डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ती है तो ही संभावना है कि सोयाबीन एमएसपी से ऊपर चले एमएसपी एस की फोर एट नाइन टू

इससे बहुत बड़ी तेजी की है मुझे नजर नहीं आती है और शायद हो सकता उसमें भी थोड़ा वो समय लगे। बिल्कुल के फायदा नहीं है। एमएसपी अगर गवर्नमेंट थैंक यू सर आ, आता अपने तीन महत्व पीक होते आ, कापूस सोयाबीन हलदे शुरूआर मागच्या आठवड्यात सरांनी आपल्याला तूर आणि हरभरा या दोन शेतीमालाच्या विषयी की भविष्यामध्ये काय घडू शकतं याविषयी सुद्धा माहिती दिलेली आहे आपल्या वेग कुणी पाहायला नसेल तुम्ही बघू शकता मागच्या रविवारी सरांनी त्याबद्दल मार्गदर्शन केलेलं आहे धन्यवाद सर आपने टाइम दिया और सवालों पुरे जवाब जबाब थैंक यू